हेलो गुड मॉर्निंग। और दोस्तों आज मैं सुबह सुबह आया हूं अपने खेत में। और यहां पर कल परसों हम लोग इसमें धान कटाई किए थे और आज करेंगे धान मिसाई। और यहां पर देखिए अपना धान को यहां पर सकल कर किए हैं और यहां पर थ्रेसर का वेट कर रहे हैं और उसके बाद में अभी मिसाई शुरू होगा। तो देखिए यहां पर ये धान को मिसाई करना है। गाइस आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। तो यहाँ पर आ गया अपना थ्रेसर। हम लोग दूसरे खेत की ओर जा रहे हैं मिसाई करने के लिए। उधर वाला पूरा हो गया है और उधर सामने की ओर है आगे में खेत, तो वहाँ कभी आज मिसाई करना है। मिसाई करते करते काफ़ी ज़्यादा थक गए हैं। अभी 2 घंटे उठा है और देखिए पूरा मेन रोड के जस्ट बगल में है हमारा खेत और यहाँ पर थ्रेसर पहुँच गया है।